कुछ लोगों का कहना था भाई जी अपनी बाइक की आवाज़ सुना दो एक बार, तो आवाज़ आपको अपनी बाइक की हम सुनाते हैं, बस कोई पुलिस वाला ना आ जाए, है ना। इंजन साउंड ये रहा, बाइक का साउंड इधर आ रहा है। तो ऐसा कुछ साउंड आ रहा है। बाकी लोग इधर सोसाइटीज़ में सो रहे हैं तो उनको भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते। आपको थोड़ा सा मैंने आवाज़ सुना दी है, बाकी कल मॉर्निंग में आपको पूरी क्लिप देता हूँ इसकी आवाज़ की। बाकी आप बताओ आपको कैसा लगा साउंड। और साउंड थोड़ा सा कम इसलिए भी आ रहा है क्योंकि मैंने इसके नीचे जाली लगवा दी है, दिख रही है, कि चालान वगैरह ना हो। पुलिस वाले आजकल डंडा डाल के चेक कर रहे हैं।